ତ ଆଜି ଆମେ ଦେଖିବା ଆପଣଙ୍କର ଯେଉଁ ଆପଣଙ୍କର ସିଟି ଆଉ ବିଇଡି ଯେଉଁ ଆପଣଙ୍କର ଅନଲାଇନ୍ ଆପ୍ଲିକେସନ କେମିତି ଫର୍ମ ଫିଲ୍ଅପ୍ କରିବେ, ତ ତା ବିଷୟରେ ଏବେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ଦେଖନ୍ତୁ ଏସ୍ଏମ୍ଇ ଓଡ଼ିଶା DOV.IN ୱେବସାଇଟ୍ କି ଯିବେ। ୱେବସାଇଟ୍ ଦେଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କର ଦେଖନ୍ତୁ ଆସିବ ଯେଉଁ ଟୋଟାଲି ଏସ୍ଏମ୍ଇ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ଏସ୍ଏମ୍ଇ ଓଡ଼ିଶା ଯେଉଁ ୱେବସାଇଟ୍ ଅଣ୍ଡର ଯାହା ଯାହା ଫର୍ମ ଆପ୍ଲାଏ କରାଯାଏ, ଯେଉଁ ଆପଣଙ୍କର ପୋଷ୍ଟ ଗ୍ରାଜୁଏଟ୍ ଡିପ୍ଲୋମା ଆଉ ପ୍ଲସ୍ ଟୁ ଏଇସବୁ ଆପ୍ଲାଏ କରିଥିଲେ। ତାପରେ ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ ଏବଂ ଟିଚର୍ ଏଜୁକେସନ୍ SCERT ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବେ। ଆପଣ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଗୋଟେ ନୂଆ ପେଜ୍ ଓପନ୍ ହେବ। ଦେଖନ୍ତୁ ପେଜ୍ ଓପନ୍ ହେଲା ପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ଡିଟେଲ୍ସ ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ 23 ତାରିଖ ଆପଣ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଉଛି, 10 ତାରିଖ ଆପଣ ଏଣ୍ଡ ହେଉଛି। ଆପଣ ଆଉ ଅନଲାଇନ୍ ଯେଉଁ ପେମେଣ୍ଟ ଦେବେ ଆପଣଙ୍କର ଯେଉଁ ହେଲା 11 ତାରିଖ ଲାଷ୍ଟ ଡେଟ୍ ଅଛି, 11 to 12 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣ ଯେଉଁ ଆପଣଙ୍କ ଅନଲାଇନ୍ ଅଛି। ତ କ୍ଲୋଜ୍ ହେଉଛି ଏବେ ଆପଣଙ୍କ ଦେଖନ୍ତୁ କ୍ଲୋଜ୍ ହେଉଛି 12 ତାରିଖ ଅଫ୍ଲାଇନ୍ର, ଆଉ ଅନଲାଇନ୍ର 11 ତାରିଖ ରହୁଛି। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ଏଇଠି ଆପଣଙ୍କର ଏକ୍ଜିଷ୍ଟିଂ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଲଗ୍ଇନ୍ କରିବେ ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ଅଲରେଡ଼ି ରେଜିଷ୍ଟର କରିସାରିଛନ୍ତି। ତ ରେଜିଷ୍ଟର କରିନେ ଆମେ କରିବା ନ୍ୟୁ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବେ। ୱାନ୍ସ ନ୍ୟୁ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଏଠି ନେମ୍ ଅଫ୍ ଦି ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଦେବେ, ଆପ୍ଲିକାଣ୍ଟ ନେମ୍ ଦେବେ। ତ ଆପ୍ଲିକାଣ୍ଟ ନାଁ ଦେଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କର ଦେଖନ୍ତୁ ଆପ୍ଲିକାଣ୍ଟ ନାଁ ଦେଲା ପରେ ମୋବାଇଲ ନମ୍ବର ଦେବେ। ତ ମୋବାଇଲ ନମ୍ବର ଦେଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କର ମେଲ୍ ଆଇଡି ଦେଲେ, ମେଲ୍ ଆଇଡି ଦେଲା ପରେ ଜେନେରେଟ୍ ଓଟିପି ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବେ। ୱାନ୍ସ ଜେନେରେଟ୍ ଓଟିପି ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କର ଭେରିଫିକେସନ କୋଡ଼ଟି ଦେବେ, ଆପଣ ମେଲ୍ ଆଇଡି କି ମୋବାଇଲ ନମ୍ବରକୁ ଯାଇଥିବେ ଯେଉଁ ମୋ ଦେଇଛି ଆସି 3634304। ତ ମୁଁ ଏଠି ଦେଇଦେଲି। ତାପରେ ଆପଣ ପାସୱାର୍ଡ଼ ଆପଣଙ୍କ ହିସାବ ଦେବେ ଯେଉଁଟାକି ମନେ ରଖିପାରିବେ। ତୁ ପାସୱାର୍ଡ଼ ମୁଁ ଦେଇଦେଲି। ତାପରେ ସବମିଟ୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବେ। ୱାନ୍ ସବମିଟ୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କ ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ ସକ୍ସେସଫୁଲି ଆପଣଙ୍କ ଲେଖିବ। ଦେଖନ୍ତୁ ଦେଖନ୍ତୁ ୟୁ ହାଭ୍ ସକ୍ସେସଫୁଲି ରେଜିଷ୍ଟର ଲେଖିଦେଲା। ଆପଣ ମୋବାଇଲକୁ ମେସେଜ ଚାଲିଯିବ, ଓକେ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବେ ମୋବାଇଲ ଆଉ ମେଲ୍ ଆଇଡିକୁ। ତ ଆସିଗଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କ ରେଜିଷ୍ଟର ମୋବାଇଲ ନମ୍ବର ଯେଉଁ ଦେଇଥିଲେ ତ ସେଇଟାକୁ ଦେବେ। ତ ମୋବାଇଲ ନମ୍ବର ଦେଲା ପରେ ପାସୱାର୍ଡ଼ ଆପଣଙ୍କର ଦେବେ ଯାହା ଏଣ୍ଟ୍ରି କରିଥିଲେ। ତ ପାସୱାର୍ଡ ଦେଇସାରିଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କର ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ କରୁଛି, ପାସୱାର୍ଡ଼ ଦେଇସାରିଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କର ଯେଉଁ ସାଇଟ୍ର ନମ୍ବରଟା ଗୋଟେ ଯେଉଁ ଅଛି ଆପଣଙ୍କର କ୍ୟାଚ୍ ନମ୍ବରଟା ସେଇଟାକୁ ଦେବେ। ତାପରେ ଲଗ୍ଇନ୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବେ। ୱାନ୍ସ ଲଗ୍ଇନ୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କର ପାସୱାର୍ଡ଼ ଯଦି ସେଭ୍ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ତ ସେଭ୍ କରିପାରିବେ। ଆପଣ ସେଭ୍ ଯଦି କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁନାହାନ୍ତି ତ ସେଭ୍ କରିବେନି, ଆପଣଙ୍କ ଉପରେ ଡିପେଣ୍ଡ କରେ। ତ ସେଭ୍ କରିବେନି କାହିଁକି ନା ଆପଣଙ୍କ ସାଇବର କ୍ରାଇମ୍ କରୁଥିବେ ଯଦି ଯାଇ କରିବେ ନାହିଁ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କ ଡିଟେଲ୍ ଯେମିତି ଆପଣଙ୍କର ଯେଉଁ PG ଫର୍ମ ଫିଲ୍ଅପ୍ କରୁଥିଲେ କି ଆପଣ +2 ଫର୍ମ ଫିଲ୍ କରୁଥିଲେ ସେଇ ଟାଇପ୍ର ହିଁ ଆପଣଙ୍କର ଆସୁଛି। ଦେଖନ୍ତୁ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଫର୍ମ ଆସିଗଲା, ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଫର୍ମ ଆସିଗଲା ପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ନଲେଜ୍ ଅଫ୍ ଇନଫର୍ମେସନ୍ ବ୍ୟୁରୋ ଆପଣଙ୍କ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ଲେଖିଛି ହେଭ୍ ୟୁ ଆପଣ ଯେଉଁ ପଢ଼ିଛନ୍ତି କି ନାହିଁ ଯେଉଁ ଆଡ଼ଭର୍ଟାଇଜମେଣ୍ଟ ଯେଉଁ ଆସିଛି, ତ ୟେସ୍। ତାପରେ କେଉଁ କୋର୍ସରେ ଆପଣ ଆପ୍ଲାଏ କରିବେ, BD ନା CT ନା BPED। ଧର ଯେଉଁ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କର ଏଇଠି ହେଉଛି ମୁଁ ଧର ଯେଉଁ CT ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କଲି, ତ CT ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କୁ ୱାନ୍ CT ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ଫେସର୍ସ କରିବେ, ଫେସର୍ସ କରିବେ ତାର ବୋର୍ଡ ମାର୍କ ଦେବେ ଆପଣଙ୍କର ଯେଉଁ BSc ଓଡ଼ିଶା ଧର ଆପଣଙ୍କର BSc ଓଡ଼ିଶା। ତାପରେ ଯଦି ଆପଣଙ୍କ ଇଂଲିଶ ମିଡ଼ିୟମ ଥିବ ତ CHSC ଓଡ଼ିଶା ଲେଖିବି, ହେଲା ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଆପଣ ଯେଉଁ ହେଲା ଇଂଲିଶ ମିଡ଼ିୟମ ଦେଖନ୍ତୁ ନ୍ୟୁଦିଲ୍ଲୀ ଥିବ, CHSC ନ୍ୟୁଦିଲ୍ଲୀ, ହେଲା ଠିକ୍ ଅଛି। ତାପରେ ଇୟର୍ ଅଫ୍ ପାସିଂ ଆପଣ କେବେ ପାସ୍ କରିଥିଲେ, ଆପଣଙ୍କର ଯେଉଁ ଆପଣଙ୍କର କେଉଁଟା ବୋର୍ଡ ଏକ୍ଜାମଟା ଆପଣ କେବେ କେବେ ପାସ୍ କରିଥିଲେ ତ ସେଇଟାକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିବେ। ସେଇଟାକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିସାରିଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କ ନେମ୍ ଅଫ୍ 10th ଏକ୍ଜାମ ଆନୁଆଲ୍ ନା ସପ୍ଲିମେଣ୍ଟ, ତ ଆପଣ ଆନୁଆଲ୍ ଏକ୍ଜାମ ହାୟର ସେକେଣ୍ଡାରୀ ପାସ୍ ହେଇଛନ୍ତି ତ ଠିକ୍ ଅଛି। ତାପରେ ରୋଲ୍ ନମ୍ବର ହାୟର ସେକେଣ୍ଡାରୀ ଯାହା ଥିଲା ଆପଣ ଏଠି ରୋଲ୍ ନମ୍ବର ଦେବେ। ରୋଲ୍ ନମ୍ବର ଦେଇସାରିଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କ ନେମ୍ ଦେବେ, ଦେବେ ତ 10th ରୋଲ୍ ନମ୍ବର ଦେଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କର ନେମ୍ ଦେବେ। ତ ନେମ୍ ଦେବେ, ତାପରେ ମଦର୍ସ ନେମ୍ ଦେବେ, ତାପରେ ଫାଦର୍ସ ନେମ୍ ଦେବେ। ତ ତାପରେ ଜେଣ୍ଡର ଆପଣଙ୍କର କ'ଣ, ଆପଣ କେଉଁ ଜେଣ୍ଡର, ତ ମେଲ୍ କି ଫିମେଲ୍ ଆପଣ ଦେବେ। ତାପରେ ଡେଟ୍ ଅଫ୍ ବାର୍ଥ ଦେବେ, ଆପଣଙ୍କର ଡେଟ୍ ଅଫ୍ ବାର୍ଥ ସିଲେକ୍ଟ କରିକି ଆପଣଙ୍କର ଡେଟ୍ ଅଫ୍ ବାର୍ଥ ଯେଉଁ ସିଲେକ୍ଟ କରିବେ ଆପଣଙ୍କର କେଉଁ ଇୟର ଆପଣ ଫାର୍ଷ୍ଟ ସିଲେକ୍ଟ କରିବେ। ତ ସିଲେକ୍ଟ କରିସାରିଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କର ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କ ସିଲେକ୍ଟ କରିସାରିଲା ପରେ ଆପଣ ଡେଟ୍ ଅଫ୍ ବାର୍ଥ ସିଲେକ୍ଟ କରିସାରିଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି ଯାହା ମେଲ୍ ଆଇଥିଲେ ଅଟୋମେଟିକ୍ ସିଲେକ୍ଟ ହେଇଛି। ତ ଆଧାର ନମ୍ବର ଦେବେ,
तो आधार नंबर दे सारापर आपर मोबाइल नंबर है अल्टरनेट मोबाइल नंबर देते सोशल कैटेगरी आपर कौन हो मोर एससीबीसी रोच तो मुझे एससीबीसी दूसरी रिजर्वेशन कैटेगरी आपर कौन रोचे कि रिजर्वेशन रोनी आप तो किसी आज क्लिक करेंगे ना ठीक अच्छे तो मेरीड स्टाटस मेरीड कि अनमेरीड तो जहाँ देते आप कोटा आपर कौ किसी कोटा अच्छी तो आप स्टेट कोटा रोचे आप कहीं आप उर्दू फुर्दू एगुटा तो किसी नो तो जी जो सांताली फांताली थी तो सी दे पारे सांताली आप अच्छे सांताली देते आप देखते मुझे स्टेट सिलेक्ट कली कोटा तो एड्रेस आप्रेस एड्रेस जहाँ आप लिखिदेले तो एड्रेस लिखि सारापर आप देखते फास्ट नेक्स्ट है कंट्री सिलेक्ट करेंगे कंट्री आप इंडिया रोचे स्टेट सिलेक्ट करेंगे स्टेट जो ओडिशा रोचे आप देखते परमानेंट एड्रेस भी सेम रोत तो सेम कर क्लिक करदे सेम कर स्ट्रीम कौ स्ट्रीम साइंस कि आर्ट्स कि कमर्स तो मोर साइंस स्ट्रीम रोच तो मुझे साइंस स्ट्रीम क्लिक करी तापर टेन्थ बीएससी ओडिशा दुर्जन श्री मार्क आप टेन्थ रखे थे तो मैक्सीम मार्क 750 रोचे मोर तो जी आप रखी थी तो से सारापर आप स्ट्रीम देते तो प्लस टू है आप कौन सी एच एस सी ओडिशा तो केवे पास करते मुझे जब पास करी तो मुझे देवी तो पास करी तापर आप रूल नंबर देते आपर कौटा आप प्लस टू रो आप रूल नंबर देते प्लस टू रूल नंबर जहाँ लिखाई थोड़ा सर्टिफिकेट ता दूसरी मुझे सारापर आप टोटाल के मार्क रोचे तो टोटाल मार्किंग रू आप कैसे मार्क रखिंट तो देदेली दे सारापर आप देखते सेव एज ड्राफ्ट सबमिट करेंगे तो आई हाव टर्म एंड कंडीशन को क्लिक करेंगे क्लिक कलापर आप सेव एज ड्राफ्ट करेंगे कि सबमिट करेंगे आपको डिपेंड करेंगे तो मुझे प्रोब्लेम फेस करेंगे कहीं आउ एडिट करहब ना तो ये मुझे कर सारा आप देखो सबमिट उपर क्लिक करके ओके मैं क्लिक कली वन्स आप देखते सबमिट उपर सिलेक्ट होगा आप देखो एप्लिकेशन फर्म सबमिट सक्सेसफुली आप फास्ट लिखर आप फोटो सिग्नेचर सबमिट हो रिडिंग होप्लिकेसन एप्लिकेसन सबमिट सक्सेसफुली ओके ऊपर क्लिक करेंगे वन्स ओके ऊपर क्लिक कला एससीईआरटी वेबसाइट को आप देखते एमती आसगला देखते आप सिलेक्ट करते तो सही हिसाब से आसगला आप कन्फर्मेशन मारे तो कन्फर्मेशन आज मॉडिफाई करेंगे ना जब बैक करके आप मॉडिफाई करेंगे तो जदि मॉडिफाई करना ना आप कन्फर्म उपर क्लिक करेंगे तो कन्फर्म उपर क्लिक कला नेक्स्ट टाइम आप किसी एडिट करेंगे ना ठीक अच्छे तो आप चेक कर दे पारे चेक कला देखो एप्लीकेशन कन्फर्मेशन सक्सेसफुली ओके ऊपर क्लिक करेंगे वन्स ओके ऊपर क्लिक कला देखो आप फादर्स नेम मदर्स नेम आप डेट ऑफ बर्थ आप कौ कोर्स कले तो आप फोटो मागिला ठीक अच्छे फोटो आप देते फोटो जो फोटो आप चॉइस करते आप जो फोटो आप देवा कथा देदेवे ओके ऊपर क्लिक करदे फोटो आसगला आप सिग्नेचर भी अपलोड करदे आप फोटो और सिग्नेचर आप कौन करेंगे आप फास्ट आप बैकअप कर दे कंप्यूटर कि आप साइबर कैफे जा पेन ड्राइव कि मोबाइल आपको नहीं कि जाइए कहीं आपको प्रॉब्लम हम नहीं से फोटो सिग्नेचर अपलोड करने फिर आउ थे टाइम वेस्ट करने तो आप युवा सब बैकअप नहीं कि जी ना बहुत प्रॉब्लम फेस करेंगे ठीक अच्छे तो आगे से गुड़ाक आप बैकअप करके तो मुझे सिग्नेचर उपर क्लिक कर देती सिग्नेचर उपर क्लिक करदे ओके उपर क्लिक करदेली ओके उपर वन्स क्लिक करदे देखते ये सब आसगला सेव उपर मुझे क्लिक करी तो सेव उपर क्लिक कला देखते आर यू वांट टू सेव ओके मुझे सेव करदेली चूज लॉकिंग ऑप्शन आसो देख डाटा सेव सक्सेसफुली लिखिदेला डाटा सेव सक्सेसफुली लिखिदेला मैंने आप फोटो सिग्नेचर ऑलरेडी सक्सेसफुली सबमिट होगा आप देखते फोटो सिग्नेचर आप आसगला आप देखते एडिट भी करेंगे आप किसी प्रोब्लेम ना चूज लॉकिंग ऑप्शन को जी चूज लॉकिंग ऑप्शन को जाकि आप देखते ये एप्लीकेशन नंबर आसो तो रिफ्रेश होगा पेज देखते ये सिलेक्ट कोर्स जो आप सिट कोर्स टी सिलेक्ट करती तो बीड भी सेमती आपके दुईटा कोर्स एका सांगे भी करेंगे तो ये आप देखते सिलेक्ट करेंगे आप कौटा कौटा देखा मुझे बालेश्वर आप स्टार्ट कली मुझे ये वन कली एटा टू कली एटा थ्री कली तो ये फोर कली तापर मुझे मयूरभंज गली फाइव कली ये सिक्स सेवेन तो सतटा है तापर आप चालीसटा आप मेनली चालीसटा ही करेंगे देखो आठ चालीसटा करदेली तो चालीसटा करदे आप सिलेक्ट करदे सबमिट उपर क्लिक करेंगे सबमिट उपर क्लिक करके ओके उपर क्लिक करेंगे तो वन्स ओके उपर क्लिक कले आप देखते चूज द सफली लॉकिंग तो आप सक्सेसफुली होगा तो आप देखते अमाउंट एससीबीसी आप मोर अच्छी तो अमाउंट है पाँच टाँग अच्छी तो ये पे उपर क्लिक करेंगे पे उपर क्लिक कला ओके उपर क्लिक करेंगे व्हाट्स ओके उपर क्लिक कला देखते आप रिडिंग है कौटे कि आप पेमेंट साइट को बुझे तो पेमेंट साइट को आप रिडिंग है आप डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड कि आप नेट बैंकिंग थ्रो आप पेमेंट करेंगे तो पेमेंट व्वान्स होगा आप कन्फर्मेशन तो कन्फर्मेशन आप 24 आवर भितर हम
तो से देखो आप आसगला देखो ये आप कौन आई एम टर्मेंट कंडीशन येस करेंगे पे विथ एक्सिस बैंक डिटेल अदर बैंक तो आपर जब एक्सिस बैंक अच्छे तो एक्सिस बैंक ये पेमेंट करेंगे ना आप अदर बैंक सिलेक्ट करेंगे तो अदर बैंक सिलेक्ट कलापर आप देखो रिलाइडिंग होने सैट गला तो नेट बैंकिंग आसो पेमेंट मोड अदर बैंक आप नेट बैंकिंग ही आसो ओनली नेट बैंकिंग आसो तो ये बैंक चॉइस करेंगे जो बैंक भी आपको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कले तो आप मोबाइल नंबर आ मेल आई डी देते तो आप देखो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया देखते 539 कहीं आप बैंक चार्जेस नहीं हुए ठीक अच्छे ये पे करेंगे तो आप बेटर हम एक्सिस बैंक रू करने ट्राए करेंगे ठीक अच्छे ना ऑफलाइन आप पेमेंट करेंगे तो किसी प्रॉब्लम तो पेमेंट ये वन्स कर सारापर आपको देखो तो सी एफ नो रेकर्ड फॉर्म कहीं कहते ना पेमेंट है पेमेंट वन्स होगा पीडीएफ आप एप्लीकेशन फॉर्म जमी यहाँ जो अच्छे देखो मुझे देखा तो एप्लीकेशन फॉर्म जो अच्छी आप डी जो आप जहाँ करते तो यहीटा आप सिलेक्ट कर जहाँ करते आप सिलेक्ट तो प्रिंट मारदे प्रिंट सी एफ मारिक रखीदे आप पेमेंट होगा आप आसगला फाइनाली आप कंप्लीट हो तो कंप्लीट हो सकता फ्यूचर यूज पर रखेंगे तो आप एडमिट कार्ड डाउनलोड जो आसो तो से आप डैशबोर्ड को लॉगिन करके आप डैशबोर्ड ही आप तले ये गोटे आसो आप एडमिट कार्ड डाउनलोड करने ठीक अच्छे तो जदि भिडियो भल लगे तो लाइक सब्सक्राइब करने भूलो नहीं थैंक यू फॉर वाचिंग माय वीडियो एंड हैव अ नाइस डे थैंक यू।